आप जिसे आम कहते हो वो औला था। मुज्जो सिस्टम बर्थडे और 30 की खुशी में उतावला था। कालू भैया ने डांस किया, आतंक मचाया सबके साथ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ मुज्जो, आया हूँ एक और ब्लॉग के साथ। आज सुबह नहा धो के सभी अधिकारियों को कंपनी पे बुलाया। बिरयानी का गंज बहुत गर्म था, पहले उसको डग्गे में चढ़ाया। रिजवान भाई ने सभी अधिकारियों को लोड करके यशोधरा चौक पे पहुंचाया। कालू भाई और अहमद भाई को देख के हमारा दिल झूम आया। 11 अधिकारियों और 2 गाड़ी के साथ अहमद भाई और रिजवान भाई ने बहुत मजबूत चलाया। सलमान खान और शाहरुख खान भी शर्मा जाए ऐसी मुंडी पलटाया। खर्रा खा के आड़ी टेढ़ी पिचकारी लगाया। मैंने कैमरा चालू करा तो यजदान ने मजबूत मुस्कुराया। मैं अब्दुल रहमान सुफियान भाई बैठे गद्दी पे और यजदान और तौसीफ को पट्टी पे बिठाया। रोड बन गया मौत ऐसी गाड़ी चलाया। कुल 1 घंटे के बाद मनसा सिटी यानी चाय की टपरी पे रुकाया। फार्म हाउस में जाके बिरयानी खाना था, इसलिए सभी भाइयों को मैंने मोहब्बत में चाय पिलाया। मोहब्बत की चाय बड़ी मीठी थी, सभी भाइयों ने पिए की झटके में। मैंने कोल्ड ड्रिंक की बोतल लिया और बैठ गया अपने डग्गे में। मेरे को बिठाया कोने में, सब बैठे थे अच्छे से। ये कौन सी बात हो गई? थोड़ा सा आगे बढ़े तो हमारी आरटीओ वाले मामू से मुलाकात हो गई। कभी फार्म हाउस जब हम लोग पहुंचे ऐसा लग रहा था रात हो गई। अरशद तो इतना खुश दिख रहा था, ऐसा लग रहा था उसकी मोहब्बत से उसकी मुलाकात हो गई। उसके बाद में चाचा ने लिया हमको फार्म हाउस के अंदर। ये कालू भाई है, ये दिख रहा है ये बंदर, और ये पूरे आरोपी शिकार करने जा रहे हैं। बिरयानी है कुकर के अंदर। पहले तो हमारी हो रही थी खाने की तैयारी। बिरयानी इतनी अच्छी बनी थी, उसे कैसे भुलाऊंगा। चिकन की तंगड़ी बहुत उछल रही थी, पहले उसको प्लेट में मिलाऊंगा। और हमेशा से मेरी ये इच्छा थी कि 11 गरीबों को खाना खिलाऊंगा। खाना तो हमने कूद कूद के नाच नाच के खाए। बचा हुआ खाना इंटरनेशनल भिखारी को खिलाए। मुझे भैया ने कोल्ड ड्रिंक का जाम बनाए और सभी अधिकारियों को नड्डे तक पिलाए। स्विमिंग पूल देख के दिल की धड़कन हमारी बढ़ गई और शर्म तो हमारी खो गई। माहौल तो पलटने वाला था क्योंकि शैतानों की एंट्री हो गई। उसके बाद में हमने नाच नाच के पूरा स्विमिंग पूल हिला दिया। कालू भैया ऐसे नाच रहे थे कि किसी ने उनको जहर पिला दिया। रिजवान भाई बोलते नाच नाच के दोनों उंगली हिला दूंगा। कालू भैया बोलते रो रो के दीवार गिरा दूंगा। सुफियान भाई ने बोतल में पूरा पानी खा गया। बच्चों के स्विमिंग पूल में मगरमच्छ आ गया। अरशद बाल्टी लेके अलग ही नाच रहा है। इन लोग पानी में तो ऐसा कूद रहे थे ईरान अमेरिका पे मिसाइल दाग रहा है। उसके बाद में पूरे आरोपी पानी में साथ छोड़ रहे थे और ये पूरे मिलकर रिजवान भाई को निचोड़ रहे थे। उसके बाद में स्विमिंग पूल से निकल के मैं शावर में नहाया था। घर जाने की थी तैयारी, सभी अधिकारियों को हेलीकॉप्टर में बिठाया था। रास्ता तो हमारा ऐसा बदला क्योंकि मोर फाटे में सखी पीर बाबा ने बुलाया था। गाड़ी हमारी मजबूत चल रही थी, स्पीड भाग रहा था काटा। पूरा 20 किलोमीटर चलने के बाद पहुंच गए हम मोर फाटा। दरबार में तो हम जा नहीं पाए क्योंकि स्विमिंग पूल के पानी में नहा के हमारी हो गई थी हालत खराब। ब्लॉग बहुत लंबा हो गया मेरे भाई। दरबार से नीचे आने के बाद पी ली हमने चाय। तो आज का ब्लॉग यही खत्म करते हैं, मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के बाय।